ये क्या कर रहे हैं हम इरशाद? चांद की फोटो निकाल रहे हैं। चांद की फोटो कैसे? S25 अल्ट्रा में लाइव जूमिंग का ऑप्शन देखिए। अच्छा लाइव जूमिंग कैसा होती है और उसको चांद का फोटो जूमिंग में कैसा आता है। अच्छा, ये तो S25 अल्ट्रा है? ये S25 अल्ट्रा ये है। इतना जूम हो रहा है इसमें? ये तो अभी अरे बाप! 46% की जूमिंग है, 46x ओ ओनली। माय गॉड! इसके ये अभी जो 100x लेटेस्ट की फोन है जूमिंग। सैमसंग का यस S25 यस अल्ट्रा, यस वही है ना ये? यस यस यस। माय गॉड! वापस इसको जूम आउट जूम इन करो, जूम कम करो ना इसका। ओ माय गॉड, बाप रे, इतना पावरफुल जूम है इसमें। यस, स्टार्टिंग से करो, अभी करो जूम पूरा इसको। ये आप देख सकते हैं 0.6x। ओ माय उसके बाद गॉड! इसको जूम करते हैं हम ये 02 हमने स्टार्ट किया है। ये 10x, S25 अल्ट्रा है हमारे पास, जो न्यूली लॉन्च हुआ है, सैमसंग का नया 30x, फोन है। 30x में क्लैरिटी आप देख सकते हैं। उसके सुपर! बाद इसको हम स्लोली स्लोली जूम करते हैं 60x, 70। इधर रिजल्ट, आप ये रिजल्ट देख सकते हैं। वाओ! थैंक यू।